Our next program similar, almost similar to previous programs. Previous program के केस में discuss किया था, अगर आपका supposed किसी triangles के respect में angles given है, अगर three sides के angles given है, तो angles के basis पर check करना है, given triangle valid है और invalid है, then check करने के लिए conditions क्या था? अगर तीनों angles का sum, if sum of all angles is equivalent to 180 degree, then triangle का type क्या था? Then we can say given triangle is valid. Similarly, next one. What is the next one? अगर आपके पास angles given ना करके अगर आपके पास three sides available हैं, sides of the triangle means something. This one is we are considering side A. This one is something side B. Similarly, side C. If we are having sides of the triangles, means previous cases में triangle का type identify किया था, means given triangle is valid or not based on angles. लेकिन इस केस में identify किसके बेस पर करना, based on if sides are given. अगर आपके पास triangles के sides के अंदर sides के basis पर identify करना है, given sides का use करके triangles form करना possible हुआ नहीं हुआ. मिसली triangles को identify करने के criteria कितने, two criteria, either based on given angles or based on given sides. अगर आपके पास angles के places पर sides given है, इस तरह से previous case में angles कितने create हुए थे, three angles like that. इस case में angles given ना हो के अगर sides given है, then identify करना given triangle is valid or not. Previous case में criteria और conditions क्या था check करने के लिए, अगर तीनों angles का sum 180 degree के equivalent है, then triangles का type क्या था, valid triangle. Same as what in that case, how to identify given triangle is valid or not. Means अगर triangles के केस में three sides के केस में, अगर तीनों side means इसके लिए conditions क्या हुई, दे रहा three conditions. First conditions, जैसे इस केस में sides को मैंने consider किया था, side A, side B, side C. अगर side A, if side A is less than sum of side B plus C, B और C का addition means remaining sides का addition और current side से बड़ा है, then इस केस में triangle का type क्या हो, valid. लेकिन conditions तीनों sides के लिए apply हो, not for singles. जैसे if first side को check करने के लिए condition क्या है, if side A is less than sum of B plus C, अगर remaining side का sum side A से बड़ा है, same as conditions किसके लिए होगा, same as B. B के केस में चेक क्या करेंगे, if sum of remaining sides, B के अलावा remaining sides क्या है, A plus C. If sum of A plus C is less than, sorry, sum of A plus C is greater than B, or we can say B less than A plus C. Same as conditions for C, C के केस में condition क्या हुआ, C should be less than remaining sum of remaining sides A plus B. और A plus B और remaining side का sum C से बड़ा है, then इस case में भी type क्या हुआ इसका, also valid triangles. और we can miss same case side करना possible, like A less than B plus C, like that. इस case में तीनों sides का sum perform कराएंगे respect to any sides, respect to any side का remaining sides का sum अगर साइड के लेंथ से बड़ा है, देन इस केस में कंसीडर करें जाए ट्रायंगल इज वैलिड. देन अगेन इस केस में टोटल नंबर ऑफ वेरिएबल्स कितने रिक्वायर्ड है, थ्री वेरिएबल्स. लेकिन कंडीशंस कितने रिक्वायर्ड है, थ्री कंडीशंस, प्लस तीनों ही कंडीशन सेटिस्फाई होना कंपलसरी. अगर एक भी साइड का सम रिमेनिंग साइड के सम से बड़ा है, देन इस केस में ट्रायंगल को कंसीडर करें जाए इनवैलिड ट्रायंगल्स. अगेन इस केस में अदर केस इस प्रोग्राम को कंप्लीट करने के लिए टोटल थ्री और फोर लॉजिक्स पॉसिबल होंगे. वन बाय वन मैं सारे लॉजिक डिस्कस करूंगा. फर्स्ट वन सिंपल लॉजिक इन द फॉर्म ऑफ नेस्टेड इफ, देन नेक्स्ट टाइम मींस फर्स्ट केस में क्रिएट करने बाय यूजिंग नेस्टेड इफ एंड नेस्टेड एल्स. नेक्स्ट वन नेक्स्ट टाइम सेम प्रोग्राम क्रिएट करने बाय यूजिंग नेस्टेड इफ और सिंगल एल्स. नेक्स्ट वन डिस्कस करेंगे विद द हेल्प ऑफ ओनली सिंगल इफ और सिंगल एल्स बाय यूजिंग लॉजिकल ऑपरेटर्स. फर्स्ट वन फर्स्ट केस में अप्रोच वन, अप्रोच वन के अकॉर्डिंग मीन्स सभी केस में अगर बात करें टोटल नंबर ऑफ रिक्वायर्ड वेरिएबल्स कितने होंगे इस केस में. अगेन इस केस में रिक्वायर्ड क्या है, इनपुट वेरिएबल्स ऑफ साइड्स. साइड्स को मैं कंसीडर कर रहा हूँ एज साइड ए
बी एंड सी, प्लस इनका सम, सम कहीं स्टोर करने की जरूरत नहीं, डायरेक्टली कंडीशन से अप्लाई करें, इसलिए कोई भी एक्स्ट्रा वेरिएबल रिक्वायर्ड नहीं है। नेक्स्ट वन, सेकेंड स्टेप, रीडिंग इनपुट्स, पोर्ट्स, पोर्ट्स भी यूज कर सकते हैं मैसेज स्पीकर आने के लिए, और प्रिंट ऐप भी यूज करना पॉसिबल है। देन मैसेज स्पीकर आ लेंगे एज अ एंटर थ्री साइट्स, एंटर थ्री साइट्स लाइक दैट। इस केस में स्लैश एन अप्लाई करने की जरूरत नहीं, बिकॉज पोर्ट्स के केस में मैसेज डिस्प्ले होने के बाद लाइन ऑटोमेटिकली चेंज, वो ऑलरेडी कंसोल ऑपरेशन में डिस्कस किया था। नेक्स्ट वन, स्कैन ऐप के थ्रू डेटा रीड करेंगे फॉर अ गिवन साइट्स, कितने साइट्स हैं इस केस में, थ्री साइट्स, थ्री साइट्स के रिस्पेक्ट में रीड करेंगे एड्रेस ऑफ ए, एड्रेस ऑफ बी एंड एड्रेस ऑफ सी लाइक दैट। नेक्स्ट वन, साइट के केस में साइट्स रीड कराने के जस्ट बाद वो अप्लाई किया करना है गिवन कंडीशन इन द फॉर्म ऑफ नेस्टेड इफ, नेस्टेड एज। फर्स्ट कंडीशन, सबसे पहले चेक किसके लिए करेंगे, द फर्स्ट लॉजिक्स इफ, फर्स्ट कंडीशन क्या है इस केस में, इफ ए लेस देन बी प्लस सी, इफ ए लेस देन बी प्लस सी, अगर ये कंडीशन ट्रू है मीन्स इस केस में पॉसिबल केस क्या होंगे, या तो ये कंडीशन ट्रू होगा या कंडीशन फॉल्स होगा, अगर कंडीशन फॉल्स है देन डायरेक्टली डिस्प्ले करा सकते हो गिवन ट्राइंगल इज इनवैलिड लाइक दैट, इफ कंडीशन इज फॉल्स देन इस केस में क्या डिस्प्ले कराएंगे लाइक एस पार्ट में इनवैलिड, और सपोज दैट इफ कंडीशन इज ट्रू, अगर कंडीशन ट्रू है देन आप चेक किसके मीन्स फर्स्ट साइज तो चेक हो जाएगा, नेक्स्ट में चेक किसके लिए करें बी के लिए और सी के लिए। नेक्स्ट में फिर से इनर इफ, अगर फर्स्ट कंडीशन ट्रू है देन टेस्ट क्या करेंगे एन अदर केस इनसाइड इफ, नेक्स्ट टाइम चेक किसके लिए करना है बी के लिए, बी के लिए अगेन कंडीशन अप्लाई करना है इफ बी लेस देन रिमेनिंग साइड, बी के केस में कंडीशन क्या है सम ऑफ ए प्लस सी, अगर बी का वैल्यू ए प्लस सी के सम से छोटा है देन इस केस में अभी तक भी कंसिडर कराया जाए गिवन ट्राइंगल इज वैलिड। नेक्स्ट वन, बट सपोज दैट ए कंडीशन भी फॉल्स है, अगर कंडीशन फॉल्स है देन इस केस में डिस्प्ले क्या कराएंगे एल्स पार्ट में इनवैलिड एल्स ब्लॉक। नेक्स्ट वन, बट सब लेकिन अगर कंडीशन ट्रू है देन ट्रू होने के केस में अगेन फिर से चेक क्या करेंगे वन मोर कंडीशंस, नेक्स्ट टाइम कंडीशन किसके लिए अप्लाई करेंगे साइड सी, सी के रिस्पेक्ट में अगर सी का वैल्यू बी और ए, ए प्लस बी के सम से स्मॉल है, इफ एडिशन ऑफ ए प्लस बी इज लेस देन सी लेस देन बी प्लस ए और ए प्लस बी देन इस केस में डिस्प्ले क्या कराएंगे, इस अगर तीनों ही कंडीशन ट्रू हैं देन इस केस में डिस्प्ले क्या करेंगे प्रिंट एफ ट्राइंगल इज वैलिड, प्रिंट एफ ट्राइंगल इज वैलिड। नेक्स्ट पॉसिबल केस क्या हुआ एल्स ब्लॉक, एल्स ब्लॉक के अंदर फिर से क्या डिस्प्ले कराएंगे इनवैलिड, देन इस केस में स्पेसिफाई करेंगे एज एल्स ब्लॉक, एल्स ब्लॉक के अकॉर्डिंग मैसेज डिस्प्ले कराएंगे गिवन ट्राइंगल इज प्रिंट एफ इनवैलिड, डिस्प्ले क्या कराएंगे इस केस में इनवैलिड ट्राइंगल। नेक्स्ट वन, अगर आउटर मीन्स सेकेंड एफ का कंडीशन अगर फॉल्स है देन सेकेंड एल्स को चांस मिलेगा तो सेकेंड एल्स के अकॉर्डिंग प्रोवाइड क्या करेंगे एन अदर मैसेज लाइक दैट क्लोजिंग ए पर्टिकुलर इफ एल्स एसोसिएट किससे इनर एफ से, नेक्स्ट टाइम अगेन फिर से प्रोवाइड करेंगे वन मोर एल्स ब्लॉक, लेकिन इस एल्स ब्लॉक का रिलेशन किससे सेकेंड एफ से, तो सेकेंड एफ के अकॉर्डिंग इस एल्स में भी डिस्प्ले करा लेंगे एज डायरेक्टली और इन द फॉर्म ऑफ ब्रैकेट्स प्रिंट एफ अगेन इनवैलिड ट्राइंगल प्रिंट एफ इनवैलिड ट्राइंगल्स लाइक दैट। नेक्स्ट वन, अगर फर्स्ट कंडीशन ही फॉल्स है फर्स्ट कंडीशन के रिस्पेक्ट में भी, फर्स्ट कंडीशन फॉल्स है रिमेनिंग कंडीशन टेस्ट ही नहीं हो, टेस्ट नहीं हो तो ना ही इफ को चांस मिला ना ही एल्स ब्लॉक को, देन फर्स्ट एफ से एसोसिएट क्या करेंगे वन मोर एल्स ब्लॉक एल्स, इस केस में अगेन डिस्प्ले करा लेंगे प्रिंट एफ गिवन ट्राइंगल इज इनवैलिड, given triangle is invalid like that and finally closing the program. इस टाइप से टेस्ट करना पॉसिबल हुआ इस फोर एग्जाम्पल्स, फर्स्ट केस में साइड ए, साइड ए क्या गिवन है लाइक फाइव, नेक्स्ट साइड गिवन है एज अ फोर, नेक्स्ट साइड गिवन है समथिंग थ्री, थ्री के केस में बात करें थ्री रिमेनिंग साइड के सबसे बड़ा, सी के रिस्पेक्ट में चेक करें तो सी के केस में क्या है सी का वैल्यू क्या है थ्री और रिमेनिंग साइड का सम क्या है इस वाली द सम ऑफ ए प्लस बी, ए प्लस बी का सम क्या आएगा फोर प्लस फाइव इज नाइन।
सेम एज बी के रिस्पेक्ट में अगर चेक करें तो बी के रिस्पेक्ट में सम क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन 4। ए प्लस सी, ए का वैल्यू क्या है इसके, इसमें ए इज 5, सी इज 3, एडिशन क्या रहा है 8, ऑल्सो ट्रू। देन ए के रिस्पेक्ट में चेक करें, ए का वैल्यू क्या है 5, लेकिन रिमेनिंग साइड का सम क्या होगा 3 प्लस 4 इज 7। देन इस केस में मीन्स सारे के सारे वैल्यू रिमेनिंग साइड से बड़े हैं, इसलिए मीन्स इनका सम बड़ा, इसलिए ट्राइंगल गिवन एंगल्स और साइड्स कैसे हैं वैलिड साइड्स, मीन्स इस केस में आप कंसिडर करो गिवन ट्राइंगल इज वैलिड। कंडीशन से अप्लाई करें, कंडीशंस के अकॉर्डिंग इस केस में ए बी सी का वैल्यू क्या एंटर किया, लाइक सपोज दैट वी आर एंटरिंग वैल्यू ऑफ ए बी सी, फर्स्ट केस, फर्स्ट केस में ए का वैल्यू क्या है 5, बी का वैल्यू क्या है 4, सी का वैल्यू क्या है 3। चेक कर दें इस केस में फर्स्ट टाइम ए, ए का वैल्यू क्या है इस केस में 5, फिर 5 लेस देन बी प्लस सी, बी प्लस सी मीन्स 4 प्लस 3 इज 7, कंडीशन इज ट्रू। अगर इफ कंडीशन ट्रू है देन कंट्रोल कंस्ट्रेंट होगा इन साइड बॉडी ऑफ दैट इफ, इस बॉडी पार्ट में फिर से कंडीशन, फर्स्ट कंडीशन ट्रू हो चुका है, चेक क्या हुआ इट्स इनर कंडीशन, इनर कंडीशन में बी का वैल्यू क्या है 4, 4 लेस देन ए प्लस सी, ए इज 5, सी इज 3, एडिशन क्या आएगा 8। अगेन सेकेंड कंडीशन भी ट्रू है, सेकेंड कंडीशन ट्रू देन कंट्रोल कंस्ट्रेंट हुआ इन साइड नेक्स्ट इफ, सी, सी लेस देन, सी का वैल्यू क्या है 3, सी लेस देन b प्लस सी, बी और c का एडिशन क्या है 5 प्लस 4 इज सॉरी a प्लस बी 5 प्लस 4 इज 9, अगेन कंडीशन इज ट्रू, ट्रू है इसके में डिस्प्ले कर दिया वैलिड। देन इसके बाद else ब्लॉक को चांस लग गया नहीं, आउटर में से इनर सेकेंड इफ एग्जीक्यूट हो चुका है इसलिए इससे एसोसिएट else ब्लॉक एग्जीक्यूट हुआ, सिमिलरली फर्स्ट इफ कंडीशन ट्रू था इसलिए लास्ट else को भी चांस नहीं मिला, इसलिए फाइनली मैसेज क्या डिस्प्ले हो जाएगा इनवैलिड। इस टाइप से टेस्ट करना पॉसिबल है डिफरेंट डिफरेंट केसेस। सम अदर पॉसिबल केस रिस्पेक्ट टू इनवैलिड ट्राइंगल्स, इनवैलिड केस के रिस्पेक्ट में सपोज दैट इस केस में साइड सेंटर की यूनिट लाइक फर्स्ट साइड ए का वैल्यू मैंने प्रोवाइड किया जाए 9, बी का वैल्यू प्रोवाइड किया जाए 5, सी का वैल्यू क्या है समथिंग 2, देन और ए का वैल्यू क्या है इसके इसमें 5, इंटरचेंज करा लेते हैं इसको, ए का वैल्यू 5 है लेकिन बी का वैल्यू क्या है समथिंग 9, समथिंग 9 फर्स्ट वन। अगेन कंडीशन टेस्ट करें, ए वैल्यू ऑफ ए इज करेंटली 5, 5 लेस देन बी प्लस सी, बी और सी का एडिशन क्या है 11, मीन्स फर्स्ट कंडीशन ट्रू, फर्स्ट कंडीशन ट्रू है देन चांस किस मिलेगा एफ को, और एफ को चांस मिलेगा देन आउटर एल्स इस केस में एग्जीक्यूट नहीं हुआ। नेक्स्ट वन, अब इनर एफ का कंडीशन टेस्ट करें, इनर एफ के अकॉर्डिंग करेंटली बी का वैल्यू क्या है 4, 4 लेस देन ए प्लस सी, ए का वैल्यू क्या है 5 और सी का वैल्यू क्या है 2, 5 प्लस 2 इज 9, 7, बी सॉरी बी का करंट वैल्यू क्या गिवन है इस केस में 9, 9 लेस देन 7, कंडीशन इज फॉल्स। अगर एक कंडीशन फॉल्स है देन इस केस में इफ का कंप्लीटली बॉडी पार्ट स्किप हो जाए देन चांस किस मिलेगा एल्स ब्लॉक, एल्स ब्लॉक के अकॉर्डिंग अगेन क्या डिस्प्ले हो जाएगा इनवैलिड, बिकॉज इस केस में इन दोनों का सम कैसा था लेस देन 9। क्लियर, दिस इज द फाइनल रिजल्ट फॉर गिवन प्रोग्राम्स।